ना। स्नैप मास्टर आप बनाते थे अनविया कंटेंट ही कंटेंट। टेलीविजन की बात छोड़ दो, इसका मीटर बढ़ गया ना ना बड़ा कौन से हमारी उम्र भी कोई अगर कोई अब आपको बता वो तो सब भ्रमित करने अगर नहीं करोगे तो फिर वो लोग गाड़ी काट के जाते हैं। वीडियो मजा ही मजा और मारो एक बार पानी बहुत दोनों पिज्जा डाल दो कैसे मार दो और मारो एक बार वो तो फिर वो तो पापा भी चला लेंगे इसमें बहुत सारा इधर बैठे ये दोनों बढ़िया है एक स्पॉट पे एक सुपर वाइड दोनों कई दिन में माहौल आ गया ना मैं ना चलो मैं तो पैसे कमा रहा हूँ यहीं पे ही, मैं इन्हीं से पैसे कमा लूंगा। आगे से यूं घुमा के ले आओ। सेल्फ इसका नीचे दबाना है, ये मीटर है ना, दबा के रखो एक सेकंड बस। ये नहीं चल पाएगी अंकल, ये ना क्यों ये इसका वजन भी ज्यादा है, इसका पिकअप बहुत ज्यादा है। देख लो चला के भी खाली वो आपकी 3 गियर